बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। गुरु महाराज कह रहे हैं, मुझे तुम्हारा प्यार अच्छा लग गया है प्रीतम, इसे निभा ही दो। अब तो आपसे मिलन की चाह पांचटा पर पहुंच गई है। हाय माने नहीं बावरा जियरा, ये पूज्य महाराज की लेखनी है। आप रोज उनकी कथा सुनते हैं, जीवन यात्रा। इसे सब्सक्राइब लाइक करें ताकि पूरी दुनिया में गुरु महाराज जी की सबको पहचान हो। तुम्हें आते हुए मुझे लगता है कोई देख न ले, लो मैं बताऊं पथ रंगीले पथिक। जब मैं तुम्हारी याद में निश्वास लिया करूं, उसी पर बैठकर हंसते मुस्कुराते मेरे हृदय मंदिर में उतर जाओ। इस प्रकार आते कोई देख नहीं पाएगा सरकार को, और मेरा भी काम बन जाएगा। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। आओ हृदय वीणा के तारों के स्वरकार, अंतर नव के चंद्रमा जीवन प्राण आधार नयन की स्वर्णिम आशा। तुम बिन कौन विरहा की समझे बिखरी भाषा। भाया तेरा प्यार प्रीति की रीत निभाओ, बड़ी मिलन की चाह आह मन मग हंसते आओ। नहीं मान रहा है जियरा, मिलन की हट सी पड़ गई है इसे। चलें आओ पूरी कर दो ना इसकी बाल हट, क्या बिगड़ जाएगा तुम्हारा मोहन। हाय माने नहीं बावरा जियरा, मोहे तेरे मिलन की आशा। कितना छिपाया संसार से तुम्हारा प्यार, परंतु न जाने ये निगोड़ा जगत कैसे जान गया। तेरे प्यारे तेरे मेरे, हाय निगोड़ा जगत कैसे जान गया मेरे तुम्हारे प्यार को। गुरुजनों का संकोच बहुत रोकता रहा, संबंधियों की शर्म दीवार बनकर खड़ी हो जाती रही, जग की लाज आड़े हाथों लेती रही। परंतु ये सब कुछ तुम्हारे प्यार की धारा पर निशावर करके फेंक दिया। जोगन का वेश बना बावरी दीवानी पगली कहलाकर निकल पड़ी, और खुले शब्दों में कह ही दिया मैं तेरी हूँ। अब तो कोई संकोच नहीं साजन, आओ मेरे बांके शैला, अब तो अपना लो ना। अब आप लाज कर रहे हो, नहीं छोड़ो इस संसार को। ऐसे प्यार से दोनों भुजाओं में बांधकर हृदय से सटा लो कि दोनों दिलों की धड़कन एक हो जाए। परम स्नेही छुप छुप तुमसे प्यार बढ़ाया, जान गया जग सारा। लाज शर्म का जो दृढ़ बंधन नेह की दार पर धारा। बावरी लोग कहे मोहे वेश जोगन का धारा। बांकी अदा से आए पकड़ लो, अब तो हाथ हमारा। एक बने धड़कन दो दिल की, दिल को बांध लियो बुझ पाशा। सांवरे तोरे मिलन की आशा। जाने जब किसी नियम में बैठने को मन क्यों नहीं मानता, व्रत करने में रुचि क्यों समाप्त हो गई, धर्म की ओर विचार ही नहीं जाता। पूजा से उपतास आ गया हूँ, हृदय में बरबस यही भाव आते हैं। संध्या रानी आप बहुत ही अच्छी हो, मेरा पीछा छोड़कर अपने घर ही चली जाओ तो अच्छा है। हे स्नान देवता आप प्रणाम स्वीकार करो, मेरे पास मत पधारा करो। हे मेरे कुल देवताओं, मेरे पितृगण, क्षमा करना बलिहारी जाऊँ आपकी। अब मुझसे तुम्हारी आराधना नहीं हो सकती। वेद भगवान दृढ़ता करने वाली चली हूँ तुम्हारे से। हे पुराणों छठ शास्त्र गण, आप सभी वहीं से धारें जहाँ आपकी इच्छा हो या जहाँ आपकी मान्यता हो। अब मुझसे तुम्हारे अनुसार चलना नहीं हो सकता, क्षमा करना। इतना कहने पर संध्या स्नान देवता पितर दिवेद पुराण सभी ने मिलकर पूछा, तुम किसकी पूजा अर्चना आराधना ध्यान मान करोगी। मैंने सहस बिना हिचक के दोनों हाथ ऊपर उठाकर कह दिया, मेरा साधन पूछ रहा हो तो सुनो। संसार में अब मेरा साधन लाडली वृषभान दुलारी,
और नंद के लाडले घनश्याम सलोने का। प्यारे, तुम्हारे लिए सब कुछ छोड़ दिया, अब इन आंखों में दूसरा कोई जचता ही नहीं। एक ही रास्ते में चल पड़ी हूँ, वही गोकुल गांव के पेड़ों। पहले तो इन्हें कभी नहीं देखा, परंतु फिर भी चलना ही होगा। माँ के सहारे उसने तो बलि प्रकार खोजा। इस पथ को करुणामयी अवश्य ही सिर पर हाथ रखकर इस बाल हट को पूरा करने में सहयोग देगी, नहीं तो इस अनजाने बिखरे उलझे पथ में निराशा जैसी पिशाची ये घेर लेगी। माँ ध्यान में रहे, ये भोली बात तुम ही जिम्मेवार हो भूलने भटकने की। प्यारी माँ, छोड़ दियो व्रत नेम धर्म, सब छूट गई अब पूजा। तो सो लागा नेह सलोने, आत न आंखन दूजा। गोकुल गांव के पेंडे चल दी और पंथ नहीं सूझा। भानु दुलारी हाथ धरो सिर, ये मग तुम्हारा पूजा। अनजाने उलझे बिखरे पथ, घेर न लेवे निराशा। तोहे तोरे मिलन की आशा, सांवरे मोहे तोहे मिलन की आशा। मैं सूर नहीं हूँ सरकार, मुझसे ऐसी करनी नहीं हो सकेगी जो सुलगती हुई लोहे की सलाखों से आंखें फोड़कर तुम्हारे लिए चल पड़ी और फिर तुम्हें ही हाथ पकड़कर वृंदावन पहुंचाना पड़े। मैं तुलसी भी नहीं प्यारे, जो तुम्हें सारे संसार में देख सकूं और तुम सारी सारी रात धनुष बाण उठाकर भैया लक्ष्मण के साथ उनकी कुटिया का पहरा देते रहो। नरसी भी नहीं हूँ, सांवर सेठ नामा भी नहीं। बिट्ठुल बाबा, जो दूध का कटोरा पी जाओगे आकर, मेरी मरी हुई गैया जला दोगे जिसकी। रैदास भी नहीं हूँ माधो, जिसकी कठौती में गंगा बह जाएगी। जिसका मान रखने के लिए गोद में आकर बैठ जाओगे। मेरी मीरा जैसा प्यार नहीं। गिरधर नागर, जो विष के प्याले को अमृत और कारे नाग को पुष्पों का हार बना दोगे। मैं तो हूँ एक भिखारिनी और वह भी तुम्हारे दर्शन की प्यासी। मैं पंचाली नहीं हूँ अंत जो चीर का रूप धारण कर रक्षा करोगे उसकी लाज की। मुझे ब्रज की गोपी मत समझ लेना गोपीनाथ, मैं तो एक पुंछ चली आज यहाँ कल कहाँ। दर दर की पतली चाटने वाली ग्रामीण कुकरी शुकरी। मेरे नाथ न जाने कितने जन्मों से तुमसे बिछड़े चुकी हूँ। न जाने कितनी देर हो गई है तुमसे मिले मेरे साथी। देखो अब की बार मैंने संसार में डंडोरा पीट दिया है तुम्हारे नाम का कि मैं तुम्हारी दासी हूँ। यदि अब की बार भी हंसी हो गई तो तुम जानो तुम्हारी ही लाज जाएगी, मेरी नहीं लाज पाल। इन नैनों का कासा खाली है दाता, आओ और उदारता से अपने दर्शन रूपी अमृत से सराबोर कर दो। इसे तुम्हारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है घनश्याम। सूर नहीं, तुलसी नहीं, नामा नहीं, रैदास, मीरा नहीं, मैं तो एक भिखार हूँ तुम्हारे दर्श की प्यासी। पंचाली नहीं ब्रज की गोपिका, अदमा पुंछ चली दासी। बहुत जन्म की बिछड़ी तुमसे हो ना जाए भासी। भर दो अब तो रूप सुधा से इन नैनों का कासा। सांवरे तोरे मिलन की आशा, आंखें नहीं हैं चेहरे पे तेरे फकीर के। दो ठीक करे हैं बीत के दीदार के लिए। इसी आशा पर जी रही हूँ मेरे प्राणधार। ये जन्म तो तुम्हारे ही लेखे में है। बहुत जन्म हो चुके हैं तुमसे जुदा हुए मेरे देवता। बहुत जन्म बिछड़े थे माधो, ये जन्म तुम्हारे लेखे। कह रविदास आस लग जीऊं, चिर गया दर्शन देखे। मेरे सांवरे सलोने, मेरे चित चोर, मेरे प्रेम नगर के राजा। रस के भरे अथा समुंदर एक बूंद के लिए तरसाओगे क्या। मेरे मन की वीणा को जनकार दो, केवल एक गीत ही इस पर गा जाओ। गंधर्वराज मैं अब गुणों की खान,
भला तुम्हें कैसी अच्छी लग सकती हूँ। ना सही तुम तो मुझे भाग जाओ, मैं तुम्हारी न हो सकूं, तुम मेरे हो जाओ राजा, कहीं तुम्हारे हरि की ये मिलन अभिलाषा अब की बार ऐसे ही तड़पती न रह जाए गोविंद। सांवरिया चित वाले प्रेम नगर के राजा, रस के बड़े अथाह समुंदर एक ही बूंद पिला जा, झंकृत कर दे मन की वीणा एक ही गीत गाजा। मैं भाऊं ना भाऊं तुमको, तू तो मुझको भाजा, रह ना जाए यूं ही तड़पती हरि की ये अभिलाषा, सांवरे तो है मिलन की आशा, हाय माने नहीं बामरा जिया। संध्या आप रहो घर मीकी, स्नान तुम्हें प्रणाम हमारी, देवता पितर क्षमो बलि जाऊं, आराधना हो न सके तुम्हारी, वेद पुराण सिधारोते हैं हरिचंद जहाँ तुम्हारी पति यारी, मेरे तो साधक एक ही हैं जग, नंदलाल वृषभान दुलारी। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। अब महाराज जी के उद्गार जो उनके हृदय से निकलते थे, तुम्हें पुकारे ब्रज की भाला। आज उस ब्रजबाला की वैसी ही दशा फिर हो गई जैसे उस दिन प्यारे के मथुरा चले जाने के पश्चात हुई थी। फूट फूट कर रो रही थी बेचारी, हाय रिविताता, तूने कौन जन्म का बदला निकाल लिया हमारे पूरे भाग्य बदल कर। अच्छा नहीं लगा तुम्हें हमारा प्रीतम से मिलना जुलना, अच्छा तुम्हारी इच्छा तुम भी अपने मन की कर लो, परंतु हमें तो उनके बिना एक क्षण भी चैन नहीं मिल सकता। प्यारे प्राणेश बताओ, चित्त में किसकी ध्यान करूं, किसका गुणगान करूं, इस मुख से किसे गले में धारण करके श्रृंगार करूं, गजरा बनाकर मुरहर संसार के दुखों से छुड़ाने वाला सुख कंद कौन है ब्रजचंद, जिससे जी खोलकर झगड़ूं फिर देश आओ आकर भाव में ही मुझे गले लगा लो गोपाल, तुम सा स्नेही पाकर भी जगत के तापों से तपती हूँ। मेरे राजेश तुम्हारे चरण कमल का ध्यान करके, तुम्हारे प्यार के गीत गाकर, उमंग में भरकर तुम्हारे पद पद्म की रज को काजल बनाकर नैनों में धारण करूंगी नैना विराम। काको करूं ध्यान चित गान करूं काको मुख, काको और धार प्यारे गर गजरा करूं, को है नीबेंद सुख कंद ब्रज चंद बिन परी जग फंद, जासो फूल झगड़ा करूं, आओ रे गोपाल और लाओ बाव ही में मोहे, तो सो धन नहीं पाए काहे पजरा करूं, कंज पद ध्यावे पद गाए और साए प्यारे, तेरे पद पंकज की रज कजरा करूं, नैनों में लगा लूं। आओ घनश्याम एक बार बरस जाओ, तुम्हारी स्वाति सुधा के लिए कितनी देर से प्रतीक्षा कर रही है ब्रज चात की। आओ एक बार घनश्याम तुम्हें पुकारे ब्रज की बाला, न जाने कब से शुद्धि बुद्धि खोजे दीवानी खोज रही है सब कुछ भूली। कहाँ है जगत पावन तुम्हारे चरण चिन्ह और कहाँ है पावन चरण धूलि प्राणनाथ। आओ मनहर मैंने तुम्हारे उर में पहराने के लिए आंसुओं की माला हाथों में ले रखी है। बांके पिया शुद्धि बुद्धि खोए डोल रही है, दीवानी सी भूली कुंजन कुंजन खोज रही हर चरणन चिन्ह की धूली। पहर लो अब तो मनहर श्याम ले रही असमन की ये माला, तुम्हें पुकारे ब्रज की भाला। प्यारे क्या तुम अनुमान लगा सकते हो मेरे उर अंतर की उथल पुथल का कितनी व्याकुल तड़प है। मेरे अंतर में परम स्नेही तुम्हारे प्यार की पीड़ा रह रह कर नस नस में सिसकियाँ ले रही है। मनोहर एक पल के लिए भी तनिक विश्राम नहीं है। नाथ हृदय में विरहा की ज्वाला भड़क रही है निर्धन, कितनी व्याकुल तड़प रही है। और अंतर की क्रीड़ा सिसक रही नस नस में रसिया, तेरे प्यार की पीड़ा नहीं है एक पल वो विश्राम। भड़क रही विरहा की उज्ज्वला, तुम्हें पुकारे ब्रज की बाला।
छवि का घर मोद से मंडित मुखार बिंद इन प्यासी आंखों को कब दिखाओगे लाल। सुंदर चटकीला वेश धारण किए और लटक चाल से चलते हुए मुरली धारण अदर धारण कर तिरछी चितवन से निहारते हुए कब आओगे रसिया। दया भरे लोचनों की कोर से निहारते हुए मृदु मृदु मुस्कान से मीठी मीठी स्नेह भरी बातें करते हुए कब आओगे राजेश। तुम्हारे विरह में जलते हुए हृदय पर है निधि कृपा निधि प्राण प्यारे। कब आनंद का घन बरसाओगे घनश्याम। छवि को सदन मोद मंडित बदन चंद त्रिषित चखन लाल कब दो दिखाए हो। चटकीली वेश धरे मटकीली बांती ही सो मुरली अदर धरे लटकत आए हो। लोचन डराए कछु मृदु मुस्काए नेह बीनी बतियान लड़ाए बतराए हो। विरहा जरत जिय आन प्राण प्यारे कृपा निधि आनंद को धन बरसाए हो। क्या तुम्हारे पास सुधा की कमी हो जाएगी। एक दिन अरुण करुण अधरों पर बांसुरी धरकर इसमें सुधा भर लुटा दो न रस सागर। न जाने कितने युगों से ये मेरी पायल सो रही है, इसे फिर एक बार जनका दो ना प्रीतम। तुम्हारी एक ही मुस्कान भरी नजर से भाग्य रेख जग जाएगी। परम विधाता तुम्हारे मुख चंद्र की एक ही झलक से ये जग जंजाल भूल जाऊंगी मैं। मेरे नाथ मेरे हृदय पर जन्म जन्म से जमे पापों को धोने में तेरा एक ही नाम पर्याप्त है। अगधर एक बार धरकर अदरन पर मुरली सुधा लुटा दे। एक बार सोई बरसों से पायल फिर से झनका दे। एक बार मुस्कान भरी नजरों से भाग्य जगा दे। एक बार चंद्र दिखाकर जग जंजाल मिटा दे। पहुँच दो हे नैना अभिराम अघन सो भरा मेरा दिल काला। तुम्हें पुकारे ब्रज की भला। तुम्हारी अनुपम छवि भूलने में नहीं आती। जादूगर कानों में हिलते हुए मकरा कृंद स्वर्ण कुंडल और बरकुटियों के माध्य से में केसर का तिलक धारण किए स्वर्ण के करीब और उसमें मोर के सुंदर पंख लगाए मंद मंद गति से मराल राज की भांति टेढ़ी मेढ़ी चलत और तिरछी चितवन मानो अनंत के तीखे तीखे तीर ही हैं। जब आप थोड़ा सा मुस्कुराने पर आ जाओ तो मानो आपके अदर गुलाब की पंखड़ियों को भी लजाने लगते हैं। क्या कहूँ मेरे बस की बात नहीं सकी। बहुत प्रयत्न करती हूँ इस छवि को बिसराने की, परंतु बिसरती ही नहीं। ये गोपाल की टेढ़ी मूर्ति कुंडल बिलोल कल कानन कनक राजे केसर तिलक भाल ब्रिकुटी विशाल कुंदन करीट जामे मोर के पांखन खोसे झूमत चलत मद गति सोमराल की तिरछी चितवन तीर तिखन अनेक केसे बिहंसत आली लाली जात है गुलाल की। हरि प्रताप नेक बिसरे बिसारे नाही मेरे मन बड़ी टेढ़ी मूर्ति गोपाल की। मेरे मन बसी टेढ़ी मूर्ति गोपाल की। ओ मेरे नील कमल ओ मेरे नीलमणि ओ मेरे नवनीत नाथ तुम्हें पुकारते पुकारते ये जीवा भी पागल हो चली साजन। तुम्हारी बाट निहारते निहारते देखो ना इस अखियन की ज्योति कितनी मंद हो चली है। मेरे नैनों के तारे ये दुखियारे प्राण कैसे कांप रहे हैं। छाती में तुम्हारे मिलन की आशा में माधव अब तो बहुत हो चुकी सरकार। अपना वही नटखट रूप दिखा दो करुणा सागर। ओ नीलमणि ओ नील कमल ओ नीलमणि नवनीरद नाथ हमारे जीव बिचारी भई बावरी साजन तोहे पुकारे अखियन से ज्योति चली हाय तेरी बाट निहारे दर्शन की आशा पर व्याकुल प्राण रहे दुखियारे
बहुत हो चुकी मान सुखदाम, दिखा दे नटखट रूप निराला, तुम्हें पुकारे ब्रज की बाला। ऐसी ही दीनहीन सी कब तक भटकती रहेंगी प्यारे, अब तुम्हें अपनाना ही होगा। मैंने सुना है जिसका कोई न हो उसे तो आपको ही संभालना होता है। अतः दीन बंधु जगत से ठुकराई हुई थकी मांदी को तुम्हारे बगैर सहारा भी किसका है। ये तो आपका पुराना स्वभाव है, उसे ही पूरा करो दयालु करुणा सागर। एक दृष्टि से ही मुझे अभागिन का बेड़ा पार हो जाए। नाविक तुम्हारे द्वार के सिवा और कोई द्वार नहीं पहुंच सकता। शरण में शरणागत वत्सल, आप तो दर पर गिरी हुई अपने दर की बेदाम दासी को हंस कर इतना ही कह दो कि पगली आ जाओ, तुम्हारे लिए द्वार खुला है। दीनहीन सी भटक रही हूँ, अब तो तुम अपना लो। कोई नहीं हो जग में जिसका तुम तो उसे संभालो। पूरा व्यर्थ करो हे भगवान, निर्बल हूँ ना टालो। द्वार तिहारे आए गिरी हूँ, अब तो मुझे उठा लो। तेरे दर की बेदाम गुलाम, खोल दो अपने दर का ताला। तुम्हें पुकारे ब्रज की बाला। देखो सरकार, एक बार, केवल एक बार, जैसे मैं इच्छा कर रही हूँ, आ ही जाओ। मधुर मधुर मुस्कान हो और प्यार भरी तिरछी तिरछी चितवन से मेरी ओर निहार रहे हूँ। करोड़ों कामदेव की छवि को मात करती हुई सुंदर सुंदर गज मुक्ताओं की माला हृदय पर नाच रही हो और मुरली में अपने अधरों का अमृत भर भर कर बार बार बरसा रहे हो। मानो अनुपम नयन के संकेतों से रस निचुड़ रहा हो। मुझ जन्म जन्म की प्यासी से आप इशारे से इतना कहो, ए री पगली इधर आओ, तुम प्यासी हो, लो प्यास बुझाओ। और मैं दौड़कर आपके चरणों में बैठकर विनय करूं, लाओ मेरे सुंदर साकी ये प्रेम अमृत का प्याला। तुम्हारे कर कमलों से पीकर मैं आगाऊं ही नहीं, तुम पिलाते जाओ और मैं पीती ही जाऊं। न आपको थकान हो न मुझे ही होश रहे। मेरे अपूर्व अलबेले साकी, बस यही जीवन की अंतिम साध हे बेअंत अगाध अपार प्राणों के आधार। मधुर मधुर मुस्कान लिए तिरछी चितवन सो निहारे। मुक्त माल हिए पर नाचत कोटि काम छबिहारे। रस निचुराते मुरली भर भर अनुपम नयन इशारे। प्यासी हूँ हरि अब बहुत जन्म की, अब तो प्यास बुझा दे। पिला दो साकी सुंदर श्याम प्रेम अमृत का अद्भुत प्याला। अरे तोहे पुकारे ब्रज की बाला। सखे हो तुम ही मेरे प्राण। गुरु महाराज के उद्गार से निकले हुए हृदय से इन शब्दों को सुनिए, क्या कह रहे हैं उनके। सखे हो तुम ही मेरे प्राण। आओ आओ आज अपने परम सखा परम प्राण से दो दो बातें कर लें। अनुनय मिलने से जिस परम सखा का विचित्र और पवित्र वर्णन उपनिषदों में विशद रूप से आया है, केवल तीसरे मुंडक उपनिषद के प्रथम खंड में ही थोड़ा समझकर हमें वार्तालाप प्रारंभ करना है। जैसे गीता में जगत को पीपल के वृक्ष के रूप में मानकर वर्णन है, इसी प्रकार यहाँ भी शरीर रूपी वृक्ष में जीव आत्मा और परमात्मा को दो पक्षियों का रूप देकर वर्णन है। उन मंत्रों का भाव अर्थ ये है, ईश्वर और जीव साथ रहने वाले दो मित्र पक्षी हैं। ये दोनों इस शरीर रूपी वृक्ष के हृदय रूपी घोंसले में निवास करते हैं। इन दोनों में जीव रूपी पक्षी इस शरीर रूपी वृक्ष के फल रूप अपने कर्म फलों को या ये कहिए प्रारब्ध अनुसार प्राप्त हुए सुख दुखों को आसक्ति और द्वे पूर्वक भोगता है, और दूसरा ईश्वर इन कर्म फलों से रंच मात्र संबंध न रखकर केवल देखता है। पूर्व वर्णित शरीर रूपी हृदय में रहने वाला जीव जब तक अपने
परम सुहृदय साथी की ओर नहीं देखता और काम क्रोध लोभ मोह आदि विषयों में आसक्त हो भोग भोगने में लगा रहता है, तब दीनता से दुखी होकर अनेक प्रकार का दुख भोगता है। जब कभी उस भगवान की अहेतु की कृपा से अपने से भिन्न नित्य अपने ही समीप रहने वाले परम सुहृदय परम प्रिया और भक्तों द्वारा पूजित उस परम सुंदर की ओर उसकी महिमा को जो जगत में नाना प्रकार से प्रत्यक्ष हो रही है जान लेता है, उस समय शोक रहित हो जाता है। जब जीव सबके नियंता ब्रह्मा के भी आदि कारण समस्त जगत की रचना करने वाले परम प्रकाश रूप परमेश्वर का साक्षात्कार लेता है, तब ये जीव निर्मल होकर सर्वोत्तम समता को प्राप्त कर लेता है। ये सर्वव्यापी परमेश्वर ही सबके प्राण हैं। जैसे शरीर की सब चेष्टाएं प्राण के द्वारा ही होती हैं, वैसे ही जगत में जो कुछ हो रहा है उस प्यारे की शक्ति से ही हो रहा है। ऐसे समझने वाला ज्ञानी भक्त निर्भिमान पूर्वक सबसे व्यवहार करता है, सबके अंदर परम सखा की शक्ति मानकर भगवान के साथ ही रमन करता है। आज इस परम प्राण सखा से हम भी विनय करके देखे प्यारे, हम तुम्हें देखने में असमर्थ हैं, क्योंकि हमारी आंखों पर संसार की माया का पर्दा पड़ा है। आप कृपा करके इसे दूर हटा देवें हमारे सच्चे हितैषी, क्योंकि सखे हो तुम ही मेरे प्राण, तुम दीन बंधु हो। इस दीनहीन को विसार नहीं देना सरकार मेरे अरबेले राजा गोकुल के कान, दीन बंधु इस दीनहीन को भूल न जाइयो कान। प्यारे नटनागर तुम्हारे गुणों का श्रवण करते करते मेरे श्रवण भी तुम्हारे गुणों में ही मिल गए। तुम्हारी रूप सुधा पान करते करते मेरे ये नैन भी रूप में समा गए। तुम्हारी जादू भरी हसन श्रेष्ठ नटों की सी नटक और तिरछी चितवन मधुर मुस्कान चतुर सगराई रूपी विचित्र लीलापूर्ण कटाक्षों में बुद्धि भी गुम हो गई। तुम्हारी मोहनी मूर्ति से मोहित होकर मेरा मन मोहन में ही हो गया। प्यारे सखा तुम्हारा और प्राणों का कुछ इतना अटूट मिलन सा हो गया है कि ये समझना कठिन है कि कान प्राण में है कि प्राण कान में है। ये में कान और प्राण का भेद ही नहीं रहा। पहले ही जाए मिले गुण में श्रवण फेर, रूप सुधा मध्या कीनो नैन हूँ पयान है। हसन नटन चितवन मुस्कान रसिकाई सुधराई मिली मति पैपान है। मोही मोही मोहनमयी री मन मोहे मेरो भयो हरिचंद भेद न परत पहचान है। प्राण भय कान में कान भय प्राण में, ये में न जान करे कान है कि प्राण है। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। मेरे प्राण मेरे कुलसित जाति अभिमान ध्यान मान सब कुछ तुम्हारे ही चरणों में अर्पण कर दिया। मेरे परम देव तुम्हारी सकल जगत के एकमात्र आधार नियंता पालन करता संहार करता संचारक परम सुहृदय ईश हो, यही जानकर तुम्हारी शरण में आई हूँ। शरणागत वत्सल जोगी जन सदा सर्वदा तुम्हारा ध्यान हृदय में जतन पूर्वक नाना प्रकार से करते हैं। बिना ही कारण के परम हितैषी मेरे काना मेरे परम स्नेही, मैं गंवारी गोपी ग्वालिन क्या जानूं कैसे रिझाया जाता है। अखिल ब्रह्मांड नायक हो मेरे छोटे से काना, कन्हैया कहाँ है भक्ति भाव निरक्षरा मूड़ा ग्रामीण ग्वालन के पास। बस तुम्हारे ही रखने की हृदय केश हृदय येश नस नस में ऐसा प्यार भर दो कि हर समय तुम्हारे जगत पालन शिव ब्रह्मा आदि वंदित भक्त जनों द्वारा चर्चित चरणारविंद में ही चित चंचरीक लुब्ध हुआ रहे। कमल नैन सौंप दिए कुलशील जाति
धन मान चरणन में तेरे, सकल जगत के ईश कृष्ण अब आई शरण में तेरे। जोगी जनों के परम देव बिन कारण परम स्नेही, मैं गोप ग्वालिनी भजन हीना नहीं भक्ति भाव हिए मेरे। ऐसा प्यार भरो नस नस में रहे चरण में ध्यान, सखे हो तुम ही मेरे प्राण। प्रीति रीति रूपी रस में सराबोर करके ये जीवन तुम्हारी ही अर्पण कर दिया है। मेरे सच्चे साथी मेरी गति तुम ही हो, शरणागत वत्सल मेरे एकमात्र तुम ही परम पति हो। प्राणनाथ तन मन तुम्हारे ही अर्पण है, सर्वज्ञा इन नैनों को मानो बान ही पड़ गई है। तुम्हारी चित चोर सांवरी मन मोहनी मूर्ति देख